खांसी खांसी के नुस्खे हम बताने जा रहे हैं। जब हमें सूखे खांसी हो जाती है, कितना भी दवाई लो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ तक कि और सूख जाता है। हम सोचते हैं हम दवाई लेंगे ठीक हो जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। बहुत टाइम लेता है सूखे खांसी में। इसका हम नुस्खा बताने जा रहे हैं आपको। तो उसके लिए एक पिपली लो। पिपली मनिहारी की दुकान पे मिलता है, राशन के दुकान पे मिलता है। वो शहतूत के जैसा होता है। और दूसरा सौंठ के पाउडर, और पिपली को पीस दो अच्छी तरह से, और सौंठ के पाउडर दोनों मिक्स करके शहद में मिला के छोटे से छोटे बच्चों से लेके बड़े तक जिनको सूखी खांसी हुई है सबको 2 बार 3 बार आधी स्पून खिलाओ। फटाफट बलगम साफ हो जाएगा और आपको राहत मिलेगा। थैंक यू।